गाइज़, अगर आपको हिचकी बहुत ज़्यादा आती है या फिर अगर आपको भूख नहीं लगती या फिर आप सोते समय खर्राटे बहुत ज़्यादा मारते हैं तो इन समस्याओं को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय हैं। ज़रा ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको हिचकी बहुत ज़्यादा आती है तो आप पुदीने के पत्ते को चबाइए या फिर नींबू को काट कर उस पर सेंधा नमक लगाकर नींबू को जीभ पे लगाइए। इससे ज़रूर आपको आराम मिलेगा। दूसरा, अगर आपको भूख नहीं लगती तो आप गर्म पानी में काला नमक और नींबू मिलाकर पीजिए, आपको भूख लगना शुरू हो जाएगी। और तीसरा, अगर आप सोते टाइम खर्राटे बहुत ज़्यादा मारते हैं जिससे आप भी परेशान हैं और आपके आसपास वाले भी परेशान हैं, इन दैट केस ऑफ इलायची को गर्म पानी के साथ लीजिए, जिससे आपको खर्राटे मारने की समस्या दूर हो जाएगी और आपको गहरी नींद भी आएगी। गाइज, आपको ये घरेलू नुस्खे कैसे लगे? शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।